चलिए आज बनाएंगे बिना मैदा बिना किसी ओवन के बहुत ही टेस्टी है चॉकलेट कप केक। इसके लिए एक बॉल में दही डालेंगे, साथ ही इसमें ऑयल ऐड करेंगे, पाउडर शुगर वनीला एसेंस डाल के मिक्स कर लेंगे। इसके बाद बॉल के ऊपर छन्नी रख के गेहूं का आटा, मिल्क पाउडर, कोको पाउडर, बेकिंग सोडा डाल के छान लेना है। अब इसके बाद हमें इसमें ऐड करना है दूध ज़रूरत के अनुसार, तो थोड़ा थोड़ा करके इसमें दूध ऐड करेंगे ताकि बैटर हमारा रेडी हो जाए। इसके बाद थोड़ी सी चॉकलेट ऐड करके अच्छे से मिक्स करके इसे ट्रांसफ़र किया है मैंने पेपर कप में। इसके बाद मैंने इसे टैप कर दिया है। ध्यान रखना है 3/4 कप ही हमें इसे फिल करना है। इसके बाद मैंने कवर करके कढ़ाई में इसे बेक किया है 30 से 35 मिनट। तो बस बिल्कुल रेडी है हमारा बहुत ही टेस्टी है चॉकलेट कप केक। तो रेसिपी पसंद है ट्राई कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।